नमस्कार दोस्तों, क्या आप कंफ्यूजन में हैं वेट कप और ड्राई कप में कौन सी दवा सुरक्षित और असरदायक है? क्या आप ऐसी दवा की तलाश में हैं जो सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों में असरदायक हो? क्या आप ऐसी सर्दी खांसी की दवा की तलाश में हैं जो डायबिटीज में सेफ हो? क्या आप ऐसी सर्दी खांसी की सिरप की तलाश में हैं जो प्रेगनेंसी के तीनों ट्राइमेस्टर में सेफ हो? हाँ, सर्दी खांसी की नहीं चलेगी, सीनोक साइरप अपना साथ देगी। हाँ दोस्तों, नॉर्डिक हेल्थ केयर प्राइवेट लिमिटेड एक इनोवेटिव, यूनिक, सेफ और आयुर्वेदिक फॉर्मूला लेकर आए हैं जिसमें 16 नेचुरल प्योर हर्ब है। जैसे कि हम देखें, इसमें है गिलोय, सॉल्ट, ब्रह्ममूल, पुस्कारा, नगरमोता, हरद, जायफल, ककड़सिंगा, पुदीना, तुलसी, बसा, मुलेठी, पिपलई, अजवान, कंतकरी, शुद्ध तंकड़ जो कि एंटीऑक्सीडेंट, एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी कफ का काम करते हैं। ये एक इम्यूनिटी बूस्टर का भी काम करते हैं। हाँ दोस्तों, बच्चों में भी आप इस सिरप का प्रयोग कर सकते हैं। ये डिलीशियस फ्लेवर में अवेलेबल है। सीनोक साइरप बच्चों में भी असरदायक कफ सिरप है। इसे 2 साल से ऊपर के बच्चे ले सकते हैं, जो कि वूफिंग कफ, काली खांसी, सूखी खांसी में भी असरदायक है। इसका डोज 2 साल से 12 साल के उम्र में 5 ml TDS तक ले सकते हैं और 12 साल से ऊपर के पेशेंट 10 ml TDS तक ले सकते हैं। सीनोक साइरप आपकी नज़दीकी मेडिकल स्टोर पर उपलब्ध है या आप ऑनलाइन या टेलीफोनिक हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अब छींक पर लगाओ ब्रेक, सीनोक साइरप करे हर सर्दी खांसी को ब्रेक। सीनोक साइरप 100 ml पैक में उपलब्ध है। इसे डायबिटिक पेशेंट भी ले सकता है। प्रेगनेंसी में भी 100% सेफ है। बच्चे भी इसे ले सकते हैं। धन्यवाद।